क्या हुआ भाई? क्या हुआ? ठीक है ना तू? क्या हुआ? सांस लेने में दिक्कत हो रहा है। ठीक है, बहुत तकलीफ है। अब क्या करे भाई, क्या करे? ठीक है, लेके आता हूँ। ये पर रुक भाई मेरे, रुक 1 मिनट। इधर है भाई, वो ये पकड़ना ऐसे जल्दी जल्दी बैठ जा थोड़ा, बैठ जा भाई। तोल बैठ जा। ऐसे जैकेट में खोल दे, इसे खोल दे भाई। चेन तो रख, खोल दू। रिलैक्स तू चेन लूज कर दे। और लगा के रखना। प्रॉब्लम हो गया, खुल गया है। क्या हुआ? ऑक्सीजन भाई जा रहा है भाई। এটার মধ্যে নেই মানে আরেকটা নিয়ে আয়। नहीं है भाई, जल्दी देना भाई, देना दे। हाँ अच्छा लगा। चाप दे, प्रेशर दे, हल्का प्रेशर दे। अभी अच्छा लग रहा है? जोरे दो, जोरे टानो। अच्छा लग रहा है क्या? थोड़ा ठीक है, रिलैक्स से बसो। ये लगा के रख भाई, लगा के रख। नहीं, बैठ जा भाई। मुंह में लगा भाई, मुंह में लगा भाई। अभी ठीक है ना? उठ पाएगा? नहीं, अभी उठना नहीं है। 5 मिनट आराम कर भाई। बाइक में बैठ पाएगा ना तू? नहीं, इसका क्या हो जाता भाई? अभी ठीक लग रहा है। पानी पिएगा? पानी है किसके पास? पानी है किसके पास? अरे भाई, मोबाइल के चक्कर में मत फिरो यार। पानी लेके आओ ना, पानी लेके आओ। क्या यार, कपूर है? हाँ, कपूर भी है। दो एक कपूर दो उसे। पहले पानी पी ले भाई, पानी पी ले। कपूर भी है, इसको पीजिए जल्दी। अभी डॉक्टर बुलाओ ना किसी। लाचुंग तक जाते तो मर जाएगा ना। नहीं, इसको अरे এখন ঠিক আছে। अभी ठीक है ना? लाचुंग तक जा पाएगा? आयुर्वेदिक चीज है, इसको सुनिए। उससे ठीक हो जाएगा। इसको सुनिए, आयुर्वेदिक चीज है। इससे बहुत कुछ सही हो सकता है। इसको सुनिए। না এখন অনেকটা ঠিক আছে, এখন আর অসুবিধা নেই ততটা। পানি দে उठेगा नहीं? बैठ जा मेरे भाई, बैठ जा। अभी ठीक है, बैठ जा। थोड़ा सा रिलैक्स हुआ। হ্যাঁ উঠবি। ठीक है भाई, तू थोड़ा सा रिलैक्स कर भाई। এই এটা নিস। चक्कर आना ना, आगे बैठ, पूरी देर बैठ। बैठने से आराम से आधे घंटे टाइम दो, ये दौड़ते हुए जाएगा यहाँ से, है ना? एक काम करो ब्रदर, ब्रो, मेडिसिन ले ली ना? आधा घंटा बैठ जाओ, ज़्यादा हिलना मत, दौड़ना मत, ठीक है? अच्छा महसूस हो रहा है? ठीक है, पहले से बेटर। कुछ बोल सकते हो? पहले से बेटर। कुछ बोल सकते हो? हम तो ये थे, कुछ बोल सकते हो? क्या क्या था तुमने इतना? ऊपर का बाइक खराब हो गया था ना, हाँ, वो लाने में मैंने धक्का लगाया था, उसे सांस चढ़ गया था, चक्कर आ गया। आप ही हेल्प करने गए थे? गिर गया मैं। हेल्प करने के चक्कर में ये हाल हुआ? नहीं ठीक है, वो बंदा को भी हेल्प हो गया और शुक्र है तुम ठीक ठाक हो अभी। कांप रहा हूँ भाई, सर दर्द बहुत करता है, लेकिन सर दर्द का दबाए, सर दर्द कर रहा है क्या? थोड़ा एकदम दिमाग में जो है ना कम हो रहा है। हाँ वो लगा दो भाई। कान एकदम ढकना चाहिए। नेथुला पास, उसमें तो बहुत और भी पूरा एकदम हाँ, सुंगो एरिया था। ये अच्छा चीज़ है, ये लाना चाहिए था हम लोगों को। हाँ नहीं, ऑक्सीजन सिलेंडर की वजह से अब सब कुछ सही है। थोड़ा आराम करो और चलो अभी निकल दे, तुम लोग गाड़ी पैकिंग करो। पानी पियोगे और थोड़ा? नहीं आप नहीं पानी पियो, गाड़ी पैकिंग करवा दो। चलो इधर से बैठ पाओगे गाड़ी में? हाँ हाँ, शुक्र है कि हमारे पास ऑक्सीजन सिलेंडर था और उसकी वजह से ना ब्रो अभी ठीक ठाक है। अगर नहीं होता तो क्या होता पता नहीं। अचानक से देखो भाई, हेल्प करने के चक्कर में ना वो इसका भी हालत ख़राब हो गया। सो अब ज़रूर ये गुरुजंग मार्ग में ना आपका बैकअप होना चाहिए, ये ऑक्सीजन सिलेंडर होना चाहिए में।